दानिश हाँ, के तो बारे वो कमेंट आई, उसके बाद मैं भाई ऑडियंस के लिए ही काम कर रहे हैं, सीधी सी बात है। तो ऑडियंस ने बोला कि दानिश भाई के ऊपर वीडियो बनाओ, हमें जानना है कि क्या हुआ था, एक्सीडेंट हुआ था। तो मैं मुंबई गया रात को गाड़ी से ड्राइव करके मुंबई। अब तो हाईवे बढ़िया बन गया है। दिल्ली से सीधा मुंबई। हाँ, दिल्ली से मुंबई ड्राइव करके गया। मुझे लगे कोई 12 से 15 घंटे लगे हाँ। कंटिन्यूस ड्राइव, क्योंकि वो ये ना, पहुंच जाओ, अपना काम खत्म करो, जाके सो जाता हूँ मैं। लेकिन पहुंचना एक बार बहुत जरूरी है। बीच में थोड़े बहुत लिए थे। हाँ। तो वो एक्चुअल स्टोरी किसी को पता ही नहीं है कि एक्सीडेंट, सबने जो देखा है न्यूज़ में ये देखा है कि गाड़ी डिवाइडर से टकराई और गिर गई, वहाँ पे ऑन द स्पॉट डेथ हो गई। तो मुझे वहाँ पे लोकल्स ने एक एस्पेक्ट, एक स्टोरी और बताई कि जो दानिश भाई हैं उनकी डेथ वहीं पे हुई है, लेकिन जो बॉडी है ना, वो जानवर अंदर जंगल की रोड में, पतली सी एक रोड है अंदर की साइड जंगल में, वहां मिली है बॉडी। जानवर जानवर ले गए हैं? डेड बॉडी को, जानवर घसीट के ले गए अंदर। क्या बात कर रहे हो? बॉडी रिकवर नहीं हुई थी? अब वो पता नहीं, न्यूज में तो यही था कि ऑन द स्पॉट वहीं पे बॉडी रिकवर हुई है। लेकिन कुछ लोगों ने बताया कि आपको जो मेन स्टोरी जो न्यूज में मिल रही है ना, वो यहीं मिल रही है स्पॉट वाले। और आप फोटोज देखना, फोटो एक मैं आपको भेजूंगा, वो डालना, उसके पीछे जो जंगल दिखाई दे रहा है, हाँ हाँ। उसके अंदर वहां उसकी बॉडी मिली थी। जानवर ले गए उसकी बॉडी। तो एक्सीडेंट होते ही हम्म। कुछ घंटों तक शायद इंसानी कांटेक्ट हुआ ही नहीं, जानवर हुआ ही नहीं, क्योंकि पीछे जंगल था। ओके। मतलब ऐसा मुझे बताया यार। मैंने वहीं फिर उसी स्पॉट पे इन्वेस्टिगेशन करी, मोशन सेंसर वगैरह अपने प्लेस करे, और वो सब रखा, पूछा, सवाल करे, सबके जवाब आए। दानिश भाई क्या आप यहाँ पे हो? मोशन सेंसर जला। और फिर एकदम से क्या हुआ कि काफी टाइम इन्वेस्टिगेशन करा, स्पिरिट बॉक्स पे भी पूछा। उसमें मैंने पूछा है कि आपके पास कौन सी गाड़ी थी, उसमें क्लियर रिप्लाई है होंडा। इतना मतलब सटीक जो रिप्लाई बोल सकते हैं ना, वो पहली बार इस वीडियो में आया है, होंडा। और वो होंडा की कार थी, अमेज या नहीं, जैज आई थिंक, कोई ऐसी गाड़ी थी जिससे उसका एक्सीडेंट हुआ था। होंडा बिल्कुल क्लियर। फिर एकदम से ना मुझे ऐसा लगा कि जैसे कोई उधर चल के गया है जंगल वाली साइड। तो हमने ना फिर वहीं रखा स्पिरिट बॉक्स को, और वहां सवाल पूछना शुरू किया। वहां पे भाई एकदम सब कुछ चेंज। पीछे एक चिल्लाने की आवाज आई, एक लड़की की चिल्लाने की आवाज आई। ये सारे स्पिरिट बॉक्स में से निकल रहा स्पिरिट बॉक्स में नहीं, ये रियल, ओके रियल लाइव आपको आ रही है आवाज कहीं से? हाँ, वो एक एक 2-3 सेकंड्स के लिए, माइक्रो सेकंड्स के लिए चिल्लाने की आवाज आई। पूरे जंगल में अब कौन होगा हाँ। जो चिल्लाएगा? ये कुछ तो बोलते हैं कि बार्किंग डियर्स होते हैं, बार्किंग जानवर होते हैं जो इस तरह से आवाजें निकालते हैं। हाँ, होते हैं। लेकिन वो डियर की नहीं थी, वो वीडियो में है, रिकॉर्ड है। वो वीडियो में भी आई है, हमें वहां पे आई है, और वो वीडियो में भी आई है, लोगों ने सुनी है। तो ये हो सकता है कोई और स्पिरिट भी हो, वो मैनिपुलेट करना चाह रही हो, क्योंकि हम तो, हमारा फोकस तो मेन दानिश पे था उस टाइम पे। लेकिन वो जो आया, वो ये चाह रही हो कि मैं भी अपनी प्रेजेंस दिखाऊं। तो ऐसे होते हैं ये इन्वेस्टिगेशन वाले, और वो मतलब ऑडियंस थोड़ा समझ नहीं पाती इसको। तो ये वीडियो आपने चैनल पे डाला हुआ है? हाँ, डालो ये चैनल पे।